इस ओनर को जब भी अपने डॉगी को नहलाना होता है तो ये हमेशा उसके टॉय डॉग्स के बीच जाकर छिप जाता है और तब उसे उनके बीच ढूंढ पाना लगभग इम्पॉसिबल हो जाता है। मगर आज इस डॉगी को ढूंढना जरूरी था क्योंकि आज इसे वैक्सीनेशन के लिए डॉक्टर के पास ले जाना था। इसलिए मालिक सबसे पहले चुटकी बजाता है तो अचानक से लेफ्ट कॉर्नर के 2 डॉग्स मूव करते हैं, मगर रियल डॉग तो एक ही था। इसलिए ओनर अगली बार डॉग को उसके फेवरेट ट्रीट की आवाज सुनाता है, लेकिन चालाक डॉग तब भी कोई हरकत नहीं करता। आखिरी कोशिश करते हुए ओनर एक रिमोट का बटन दबाता है क्योंकि जब भी डॉगी इस रिमोट की आवाज सुनता है तो उसे लगता है कि उसके खाने का टाइम होने वाला है और इसी तरह हर बार ये प्यारा चोर